नमस्कार फ्रेंड, ये आज एक सर्दी के ऊपर मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ। ये 3 साल 4 मंथ ही हुआ। इसको ऐसे कोई बीमारी नहीं है, बस अभी रिसेंटली 1 महीना बाद 2 महीना बाद सर्दी हो रहा था। बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। सर्दी तो आजकल सबको लगा ही रहता है। डॉक्टर के पास जाओ, ज़्यादातर इधर तो उस टाइम के लिए रिलीफ दे देता है, परमानेंट क्योर नहीं करते हैं। जो सच बात है मैं बोल रहा हूँ। तो सिट डाउन। हमारा जो गुरु है उससे मैं सब कुछ सीखा। मेरा जो एक्सपीरियंस हुआ उस हिसाब से मैं भी यूज़ करता हूँ वो दवाई। जैसा हमारा बेटा है ये, इसके ऊपर मैं स्पॉन्जिया, एकोनाई, क्लिनियम को मैं सिर्फ एक बूंद जो पानी के साथ मिक्सिंग करके मैं दिया, ट्यूबरकुलिनम 200, और उसका 10 दिन बाद मैं 2 बूंद 1 चम्मच पानी के साथ मिक्सिंग करके यूज़ किया हूँ इसके ऊपर। इसका जो नाक बंद रहता है, मैं बहुत दिन से फॉलो किया, लेकिन उसका कैसे सॉल्यूशन करेगा पता नहीं लग रहा था। उसके लिए मैं यूज़ किया हूँ एमोनियम कार्ब 6, जो एमोनियम कार्ब 6 मैं उसको यूज़ किया हूँ। एकदम 100% बंद नाक जो होता है वो खुल जाता है। तो हमारा बेटे के ऊपर जो भी मैं मेडिसिन का यूज़ किया हूँ, मुझे थोड़ा डर तो लगता था, लेकिन डर के बाद जो रिज़ल्ट आया बहुत खुशी का है। मैं चाहता हूँ इसका कभी सर्दी खांसी ये सब चीज़ ना हो। क्यों, मैं तो पहले मैं ट्यूबरकुलोसिस का पेशेंट था, तो इसका भी तो वही होने वाला था, लेकिन मैं इसके ऊपर यूज़ करके बहुत अच्छा रिजल्ट आया। ये ट्यूबरकुलोसिस का जैसा ये बहुत इधर उधर भागता है, दौड़ता है। हिपासाल का भी यूज़ किया हूँ, और आगे इसके ऊपर 7 किलो कट में ट्यूबरकुलोसिस का 1 ml का 1 ड्रॉप पानी के साथ यूज़ करूँगा। और ये सत्तगी लुक एट मी। आगे फ्यूचर में अच्छा लाइफ चाहिए तो होम्योपैथी मेडिसिन का यूज़ करना पड़ेगा। मैं वीडियो में बोल रहा हूँ। क्यों, मैं 2002 में 26 अगस्त को मैं कुवैत को गया था। तो उसके बाद मार्च महीने से 2003 को जंग चालू हो गया था, इराक और अमेरिका का। उस टाइम मैं उधर था। तो उस टाइम अल्टीमेटम दिया था, जिसको भी वापस जाना है जा सकता है, लेकिन मैं बहुत खर्चा करके गया था। 72,000 रुपीज़ उस टाइम बहुत वैल्यू था। तो उस टाइम मैं उधर रह गया था। बाद में उसका जो भी बम का रिएक्शन है ना, मेरा पैर के ऊपर 2-3 जगह पे हुआ था, बावेल्स हुआ था बड़ा बड़ा। तो डॉक्टर ने बोला ये बम का रिएक्शन है। अभी तो पूरी दुनिया में जंग चल रहा है, आगे बचने के लिए होम्योपैथी यूज़ करके। ये वीडियो से मैं एक मैसेज दुनिया भर में देना चाह रहा हूँ। वो है, देखो ये होम्योपैथी है ना, इतना हार्ड नहीं है सीखना। एकदम बच्चे को एकदम छोटा उम्र से सिखाएगा ना, ये बहुत ही इजी है। इतना हार्ड नहीं है, ग्रेजुएशन पास करना पड़ेगा ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन उसके लिए सीखने के लिए गुरु की ज़रूरत होता है। अगर गुरु सही होगा ना, ये छोटा बच्चा भी सीख सकता है। और इसको मैं एकदम बचपन से सिखा रहा हूँ। ये बच्चा बहुत इंटेलिजेंट है, लेकिन मैं इसको सिखा रहा हूँ। ये उसका एम्बिशन हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, लेकिन वो पढ़ाई लिखाई भी करेगा। उसका आगे जो भी चॉइस होगा उसके ऊपर वो पढ़ाई करेगा। लेकिन होम्योपैथी सीखना सबको ज़रूरी है, सबको।